हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे जिंजर गार्लिक सूप। बरसात का मौसम आने वाला है। इसमें सर्दी और खांसी की बहुत प्रॉब्लम होती है। ऊपर से कोरोना ने अलग डरा रखा है। आप जिंजर गार्लिक सूप को अपने घर में बनाएं, गर्मा गर्म सर्व करें। ये पीने में भी टेस्टी लगेगा और फ़ायदेमंद भी बहुत है। चलिए फिर हम इसको बनाना शुरू करते हैं। ये हमने नॉर्मल नूडल्स को बॉईल कर लिया है। 2 बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर के ले लिए हैं। 1 इंच अदरक का टुकड़ा और 5-6 लहसुन की कलियों को बारीक बारीक कट करके क्रश कर लें। 8 से 10 काली मिर्च को अच्छे से क्रश कर लें। आपके पास जो भी सब्ज़ी घर में हो आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे हरी प्याज, बंद गोभी। आधी सब्जियों को मोटा मोटा काट लें और आधी को बिल्कुल महीन। लास्ट में सर्व करने के लिए सोया सॉस, चिली गार्लिक सॉस और विनेगर ले लिया है। सबसे पहले हम नूडल्स पे 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर डालेंगे और नूडल्स को फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो बिना नूडल्स के भी इसको बना सकते हैं, लेकिन नूडल्स डालने से ये थोड़ा टेस्टी लगेगा। एक फ्राई पैन में हम तेल डालेंगे और नूडल्स को फ्राई करेंगे। आप इसको डीप फ्राई, शैलो फ्राई दोनों कर सकते हैं। 2 से 3 मिनट लगेंगे इसको मीडियम फ्लेम पे गोल्डन फ्राई होने में। ये फ्राई हो चुका है, हम इसको साइड में निकाल लेंगे। अब एक सॉस पैन लेंगे और तकरीबन 1 लीटर तक इसमें पानी डालेंगे। पानी अच्छे से बॉईल होने लगे तब हम इसमें मोटी कटी हुई सब्जियां, नमक, काली मिर्च डाल देंगे। फाइन चॉप की हुई सब्जियों को हम अभी नहीं डालेंगे, हम उसको बाद में यूज़ करेंगे। अब हम इसको ढक्कन लगा के तकरीबन 10 मिनट तक अच्छे से बॉईल करेंगे। बॉईल होने के बाद सब्जियां और पानी दोनों को अलग अलग करेंगे। इसी पानी का इस्तेमाल हम सूप बनाने में करेंगे। अब हम एक सॉस पैन लेंगे, उसमें 2 बड़े चम्मच बटर डालेंगे। बटर जब अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें लहसुन और अदरक जो हमने छोटे छोटे काट के कूट लिए थे इसको डाल देंगे। कूटना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर ये खड़े होंगे तो दांत के नीचे आएंगे सूप में, जो बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। अदरक लहसुन को हम 1 मिनट तक बटर में अच्छे से भुनेंगे। अब हम इसमें महीन कटी हुई सब्जियां डाल देंगे। मैं यहाँ पर शिमला मिर्च, गाजर, कॉर्न, मशरूम डाल रही हूँ। इसके अलावा आप इसमें बंद गोभी, पनीर, बीन्स, ये सारी चीज़ें भी डाल सकते हैं अगर आपके पास हैं तो। कुटी हुई काली मिर्च डाल देंगे। अब इन सब्जियों को हम 1 मिनट तक तेज़ आंच पे भुनेंगे, हमें इनको ज़्यादा नहीं भुनना है। अब हम इसमें नमक डालेंगे। नमक थोड़ा ही डालेंगे क्योंकि पहले हमने जो सब्जियों को बॉईल किया था उस पानी में भी नमक डाला था। अब हम इसमें पहले सब्जियों का जो बॉईल करके पानी निकाला था वो पानी डाल देंगे। एक बार पानी और सब्जियों को मिक्स करके देख लें, अगर सब्जियां ज़्यादा लगती हैं तो थोड़ा पानी अलग से भी डाल दें। सब्जियां अच्छे से बॉयल होने लगी हैं। अब हम कॉर्नफ्लोर लेंगे, उसमें पानी डालेंगे और इसका घोल तैयार कर लेंगे। कॉर्नफ्लोर के घोल को हम थोड़ा थोड़ा करके सूप में मिक्स करेंगे।
आप पलटे को लगातार चलाते हुए कॉर्नफ्लोर मिक्स करें, वरना कॉर्नफ्लोर नीचे जाके गाढ़ा हो जाएगा। 5 मिनट तक सब्जियों के साथ कॉर्नफ्लोर को अच्छे से पकाएं। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट्स ज़रूर करें। अब हम इसमें सॉस डाल देंगे। अब मेरे पास चिली गार्लिक सॉस है, मैं वो डालूंगी। अगर आपके पास नहीं है तो आप 2 चम्मच टोमेटो सॉस डाल दें, 2 चम्मच सोया सॉस, 1 बड़ा चम्मच मिर्ची वाला विनेगर। अगर आपके पास नहीं है तो आप 1 बड़ा चम्मच नींबू का रस डाल दें। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है, आप इसको अपने घर में बनाइए और इस्तेमाल करिए।